हेलो फ्रेंड्स, मैं फाल्गुनी आप सबका अपने यूट्यूब चैनल होम स्पेस में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ किचन क्लीनिंग टिप्स एंड ट्रिक्स जो कि आपके काम को आसान बनाएंगे, साथ में समय और पैसे की भी बचत करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, मेरी पहली टिप है किचन में कटने वाले फल और सब्जी के वेस्टेज को लेकर। जब भी हम लोग किचन में फल या सब्जी को काटें तो उसके नीचे एक बास्केट में पेपर लगा के रख लें, जिससे कि हम लोग किचन का काम जितने समय तक करें और उस समय में जो भी कट करें वो उस बास्केट में जमा करके रख सकें और फिर किचन का काम खत्म होने पर एक ही बार जाके उसे डस्टबिन में डाल सकें। इससे हमें बार बार वेस्टेज को उठा के डस्टबिन में फेंकने जाना नहीं पड़ेगा और एक ही बार में काम खत्म हो जाएगा। आप लोग इस टिप को जरूर ट्राई करके देखें। इससे टाइम की भी सेविंग होती है और काम एक ही बार में पूरा हो जाता है। दोस्तों, मेरी नेक्स्ट टिप है डस्टबिन से आने वाले स्मेल को लेकर। डस्टबिन का बार बार यूज़ करने से उसमें एक स्मेल आ जाती है, जिससे कि जब भी हम लोग डस्टबिन में कुछ डालने जाते हैं तो हमें वो स्मेल बहुत ही अजीब लगती है। इससे बचने के लिए उसमें 2 चम्मच बेकिंग सोडा डाल दें और जिससे कि वो स्मेल दूर हो जाती है। आप लोग इस टिप को जरूर ट्राई कीजिएगा। दोस्तों, मेरी नेक्स्ट टिप है हैंड वॉश के वेस्टेज को लेकर। बच्चे जब भी हैंड वॉश का यूज़ करते हैं और उसे प्रेस करते हैं तो एक ही बार में ज़्यादा हैंड वॉश निकल जाता है, जिससे कि हैंड वॉश का वेस्टेज होता है। इससे बचने के लिए जहाँ से हैंड वॉश को प्रेस करते हैं उसके नीचे एक मीडियम मोटाई का रबर बैंड लगा दें। इससे हैंड वॉश को प्रेस करने पर हैंड वॉश कम मात्रा में निकलेगा और उसकी वेस्टेज नहीं होगी। आप लोग इस टिप को जरूर ट्राई करके देखें। दोस्तों, मेरी नेक्स्ट टिप है बर्तन से गिरने वाले पानी को लेकर। जब भी हम लोग बर्तन को वॉश करके स्लैब पे रखते हैं तो उससे पानी गिरता है और फिर हमें बर्तन उठाने के बाद फिर से उसे पोंछना पड़ता है। इससे बचने के लिए एक रबर शीट का इस्तेमाल करें। रबर शीट का उपयोग करने पर स्लैब पर पानी नहीं फैलता है और हमें बार बार उसे पोंछना नहीं पड़ता है। तो अगर आपको मेरे ये क्लीनिंग टिप्स अच्छे लग रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुँचे। साथ में मैं आप लोगों को बोलना चाहती हूँ कि आप लोगों के भी अगर कोई किचन टिप्स या क्लीनिंग टिप्स हो तो वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, जिससे कि दूसरे लोगों को भी इसका फ़ायदा हो सके। दोस्तों, मेरी नेक्स्ट टिप है फ्रिज से आने वाले स्मेल को लेकर। जब भी हम लोग ज़्यादा दिनों तक फ्रिज का इस्तेमाल करते हैं तो उसमें एक स्मेल आ जाती है। इससे बचने के लिए एक बाउल में पानी भर लें और उसमें एक नींबू को 2 भाग में कट कर दें और उस बाउल में डुबा के फ्रिज में रख दें और फिर फ्रिज को बंद कर दें। इससे फ्रिज में स्मेल खत्म हो जाती है। आप लोग इस टिप को जरूर ट्राई करके देखें। दोस्तों, मेरी नेक्स्ट टिप है चॉपिंग बोर्ड को क्लीन करने को लेकर। जब भी हम लोग चॉपिंग बोर्ड का यूज़ करते हैं तो वो धीरे धीरे काला पड़ने लगता है और गंदा होने लगता है। इससे बचने के लिए उसके ऊपर नमक और नींबू को मिला के उस चॉपिंग बोर्ड पे रगड़ देने से चॉपिंग बोर्ड क्लीन हो जाता है। इसके अलावा आप उस पर विनेगर और नमक का भी उपयोग कर सकते हैं। इससे भी चॉपिंग बोर्ड क्लीन हो जाता है। दोस्तों, मेरी नेक्स्ट टिप है गैस के बर्नर को क्लीन करने को लेकर। हम लोग जब भी गैस का उपयोग करते हैं तो वो उसका बर्नर कुछ ही दिन में काला पड़ने लगता है। इससे बचने के लिए गैस के बर्नर को क्लीन करने के लिए एक बाउल में 2 चम्मच बेकिंग सोडा, 1 नींबू का रस और 4 चम्मच डिशवॉश लिक्विड के मिक्सचर को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और उसमें पानी इतना ही डालेंगे जिससे कि बर्नर उसमें डूब जाए और उस घोल को अच्छे तरह से मिक्स करके इनका काम खत्म होने पर गैस स्टोव के बर्नर को निकाल के उस मिश्रण में डुबा देंगे और उसे पूरी रात के लिए छोड़ देंगे। सुबह हम लोग उस पर हल्का ब्रश मारेंगे, इससे बर्नर क्लीन हो जाता है। आप लोग इस टिप को जरूर ट्राई करके देखें। दोस्तों, मेरी नेक्स्ट टिप है मिक्सी जार के ब्लेड को तेज करने को लेकर। जब भी हम लोग मिक्सी जार का ज़्यादा उपयोग करते हैं तो धीरे धीरे उसके ब्लेड की धार कम पड़ने लगती है। मिक्सी जार के ब्लेड को तेज करने के लिए उसमें ब्लेड के ऊपर के लेवल तक नमक ले लेंगे और उसे पल्स मोड पर 2-3 मिनट तक चलाएंगे। इस मिक्सी जार के ब्लेड की धार तेज हो जाती है। आप लोग इस टिप को जरूर ट्राई करके देखें। तो मेरी नेक्स्ट टिप है चाय के कप के पेंदी में लगने वाले दाग को लेकर। कप में अगर ज़्यादा दिनों तक चाय पीते हैं तो उसके पेंदी में दाग लगने लगता है और वो बहुत वॉश करने पर भी नहीं जाता है। कप में से दाग को हटाने के लिए उसमें 1 चम्मच बेकिंग सोडा यानी कि खाने वाला सोडा और 1 टेबलस्पून पानी मिला के उस मिश्रण को दाग वाले हिस्से पे लगा दें और उसे आधे घंटे तक के लिए छोड़ दें। आधे घंटे बाद कप में दाग वाले हिस्से पर ब्रश
को अच्छे तरह से चलाने से दाग निकल जाते हैं। आप लोग इस टिप को ज़रूर ट्राई करके देखें। दोस्तों, मेरी नेक्स्ट टिप है मक्खी और मच्छर को लेकर। कभी कभी घर के किसी खास कोने में मक्खी और मच्छर ज़्यादा आते हैं। उस भाग में एक छोटा सा स्टील का बर्तन या मिट्टी का बर्तन में 2-3 कपूर के बॉल जला देने से मक्खी और मच्छर भाग जाते हैं। आप लोग इस टिप को जरूर ट्राई करके देखिए। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये क्लीनिंग टिप्स एंड ट्रिक्स अच्छे लगे होंगे, तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुँचे।